हेलो एवरीवन। अच्छा एक बात बताओ, क्या आपने कभी अदरक लहसुन की सब्जी ट्राई करी है? अगर नहीं करी तो आज उसी की रेसिपी लाया हूँ, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। 3 टमाटर, 2 प्याज, 100 ग्राम लहसुन, 50 ग्राम अदरक। सबसे पहले हम अदरक प्याज लहसुन को बारीक चॉप कर लेंगे। फिर हम एक कढ़ाई में डालेंगे 1 बड़ी करछी घी का और उसमें डालेंगे प्याज लहसुन और अदरक। अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए लो टू हाई फ्लेम पर पका लेंगे। अब इसको 15 से 20 मिनट पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। फिर हम इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच काली मिर्च और 1 छोटा चम्मच देगी मिर्च। अब इसको मिक्स करके हम इसमें ऐड करेंगे ग्राइंड टमाटर। अब हम इसे 5 मिनट के लिए फिर से लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। अब आप देख सकते हो इसका कलर जो है चेंज होना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 2 कप पानी। अब हमें इसे हाई फ्लेम पर ही 2 उबाली दिलवा लेनी है और उसके बाद हम इसे सर्व कर लेंगे।